अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अच्छा, ये गाड़ी झटके मार रही है, रास्ते में चलते चलते तीसरे दूसरे चौथे गियर में भी हल्के हल्के झटके गाड़ी को लग रहे हैं। अब इसका एक आसान सा फॉल्ट है कि इसको हम चेक कैसे करेंगे। ये फॉल्ट के हम बगैर मैकेनिक के भी आप चेक कर सकते हैं कि ये फॉल्ट क्या है। इसकी एक प्लग वायर ख़राब है। प्लग वायर को हम कैसे चेक करेंगे बगैर किसी मशीन के, बगैर किसी उसके? तो ये एक तार का टुकड़ा मेरे पास है, देखें ये तार का टुकड़ा इतना सा है मेरे पास। तो किसी पेचकस लोहे की मदद से भी आप चेक कर सकते हैं। तो ये आसानी से है। ये देखें, ये एक वायर है, इसको मैं चेक कर रहा हूँ यहाँ पर। ये इसको मैं ये देखें यहाँ पर ये लगा कर मैं इसको कर रहा हूँ तो कोई स्पार्क नहीं आ रहा। ये जो कोयल वाली सेंटर वाली तार है यहाँ पर भी स्पार्क नहीं आ रहा। और एक ये पीछे वाली तार है यहाँ पर भी स्पार्क। कोई सी भी गाड़ी आपके पास है आप इसको इस तरह से चेक कर सकते हैं जिसमें स्पार्क वायर इस तरह लगे, प्लग वायर लगी हो। तो अभी ये देखें, ये वाली जो प्लग वायर है इसमें मैं यहाँ पर ये रखूँगा तो ये देखें ये यहाँ पर स्पार्क। स्लो छोड़ें गाड़ी, ये देखें ये स्पार्क कर रही है। ये देखें ये देखें ये देखें ओ ये देखें ये देखें ये देखें ये देखें, ये आपको नज़र आ रहा होगा ना स्पार्क। ये तो ये यहाँ पर ये देखें कितना स्पार्क कर रही है। ये देखें जब ये स्पार्क करती है तो गाड़ी बंद होने लग जाती है। तो इसकी ये जो एक प्लग वायर है, ये वाली एक प्लग वायर ख़राब है। तो आप एक ही प्लग वायर चेंज करें, बाकी दो तीनों को चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। आप इस तरह से पता लगा सकते हैं कि इन प्लग वायर में से कौन सी प्लग वायर ख़राब है। तो वीडियो अच्छी लगे दोस्तों के साथ लाइक शेयर ज़रूर करें।